بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نائب امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان حضرت مولانا قاری صہیب میر محمدی حافظہ اللہ تعالی، اللہ تعالی نے انہیں ایک منفرد انداز عطا فرمایا ہے اپنی بات کو سمجھانے کا۔ آپ سے ہم کلام ہوتے ہیں، دعا گو ہوں کہ جو وہ کہتے جائیں اللہ کرے ہم سب کو سمجھ آتا جائے اور اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا قاری صہیب میر محمدی حافظہ الرحمن الرحیم۔ لائق صد تکریم، سامعین مکرم، اللہ ذوالجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں۔ اس مالک الملک نے جہاں انسانیت کی تخلیق فرمائی، وہاں اس کی رشد و ہدایت کے لیے 124,000 پیغمبروں کا ایک خوبصورت تسلسل قائم فرمایا۔ ایک 124,000 پیغمبروں میں سے 315 رسول تھے اور باقی سب انبیاء تھے، لیکن ان تمام انبیاء اور رسول کے سرتاج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا۔ وہ ذاتی اثر جو اپنی زبان اثر سے خود بیان کرتی ہے، انا سید ولد آدم ولا فخر، میں پوری انسانیت کا سرتاج ہوں لیکن فخر نہیں کرتا، کیونکہ فخر میرے مالک کو پسند نہیں۔ انا قائد المرسلین ولا فخر، میں تمام انبیاء کا لیڈر ہوں لیکن میں فخر نہیں کرتا کہ فخر میرے مالک کو پسند نہیں۔ انا خاتم النبیین ولا فخر، مجھے میرے مالک نے آخری پیغمبر بنا کے بھیجا ہے اور اس پر بھی میں فخر نہیں کرتا، کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں۔ انا اکثر الانبیاء تبعا، قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے امتی نظر آئیں گے، بلکہ روایت یہ بتاتی ہے 120 صفیں جنت میں جائیں گی جن میں سے 80 صفیں صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کی ہوں۔ اعطیت الکوثر، مجھے حوض کوثر عطا کیا گیا۔ اعطیت الشفاعہ، مجھے شفاعت عطا کی گئی۔ اعطیت 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب، وجوههم كالقمر ليلة البدر، میرے رب نے میرے ساتھ یہ احسان کیا کہ میری امت میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے، جبکہ ان کے چہرے 14 رات کی چاند کی طرح چمک رہے ہیں۔ انا اول من ينشق عنه القبر، سب سے پہلے میری ہی قبر مبارک کو کھولا جائے گا۔ وانا اول شافع و اول مشفع، میں سب سے پہلے سفارش کروں گا اور میری ہی سفارش کو قبول کیا جائے گا۔ انا اول من یأخذ بحلقة باب الجنة فأقعقها، میں ہی سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا۔ انا اول من یفتح باب الجنہ، سب سے پہلے میرے لیے ہی جنت کا دروازہ کھولا جائے گا اور سب سے پہلے جنت میں جانے کی سفارش بھی میں ہی کروں۔ یہ وہ ذات اطہر ہے جن کے بارے میں متعدد احادیث کے مبارک کلمات آپ نے سنے، یہی وہ ہستی ہے جو میرے اور آپ کے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے اور قدوہ ہے۔ ایک سچے مسلمان کی تمنا یہ ہونی چاہیے
किस हस्ती को दुनिया में तो नहीं देख पाए हैं, लेकिन कयामत को मालिकुल मुल्क उसी हस्ती का साथ नसीब फरमा दे। ये साथ कैसे मिल सकता है, उस हस्ती की रिफाकत कैसे नसीब हो सकती है? मैं उसके मुतालिक चंद चीजें आपकी खिदमत में पेश करके बात को मुकम्मल करूंगा। सबसे पहला तरीका यह है, अगर इंसान की तमन्ना है उस मुबारक हस्ती की रिफाकत मुझे जन्नत में नसीब हो जाए, तो उसके लिए पहला काम यह करे उस हस्ती पर उस तरह का ईमान ले आए जिस तरह सहाबाए किराम ईमान लाए थे। सरताज रसूल तशरीफ फरमाते सहाबाए किराम से कहते हैं, वदितु अन्नी लकीतु इख्वानी, वदितु अन्नी लकीतु इख्वानी, मेरा जी चाहता है मैं अपने भाइयों से मिलूं। قالوا ألسنا إخوانك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के पैगंबर, क्या हम आपके भाई नहीं हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंतुम इख्वानी व असहाबी, तुम मेरे भाई हो, मेरे साथी हो, लेकिन मैं जिनको मिलना चाहता हूं वो लोग हैं, الذين آمنوا بي ولم يروني, जो मुझ पर ईमान लाएंगे, तुम्हारे तो सामने मैं हूं, तुम्हारे सामने वही का नज़ूल होता है, मैं उनको मिलना चाहता हूं जो मेरे बारे में सुनेंगे, मुझे देखा तो नहीं होगा और मुझ पर ईमान ले आएंगे। किस बात पर मैं और आप ईमान लाएंगे तो उस हस्ती की रिफाकत नसीब होगी? इस बात पर ईमान लाया जाए कि अल्लाह जुल जलाल ने पूरी कायनात से आला और अरफा उस हस्ती को बनाया है, उसी हस्ती को पूरी कायनात के लिए आइडियल और नमूना बनाया है। لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا। पूरी कायनात के लिए आइडियल वही हस्ती, रोल मॉडल वही हस्ती है, नमूना वही हस्ती। इस बात पर ईमान लाया जाए कि वो आखिरी पैगंबर हैं, उनके बाद कोई पैगंबर नहीं आएगा, और जो इस बात का दावेदार होगा वो कज़्ज़ाब और झूठा होगा। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين। इस बात पर ईमान लाया जाए, यह आखिरी पैगंबर है, आखिरी पैगंबर जो पूरी कायनात के तमाम अंबिया और रसूल के सरताज है। अल्लाह सुब्हानहू ने जात के एतबार से अपनी मखलूक में से ऐसा कोई भी पैदा नहीं किया, वो जात के एतबार से भी बेमिसाल हैं, वो अपनी हर बात के एतबार से भी बेमिसाल। किस तरह मेराज की बात, किस तरह बैतुल मक़दिस की तरफ जाना, अबू जहल ने कहा था अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, क्या ख्याल है अगर कोई कहे कि रातों रात वो कैसे मक्का से निकला और बैतुल मक़दिस पहुंचा, हो सकता है? ऐसा तो नहीं हो सकता। खुश हो गया, कहता अगर कोई कहे मैंने आसमानों की भी सैर की है तो फिर ऐसे कैसे हो सकता। कहा लगा के कहते तेरा दोस्त ये कह रहा है मोहम्मद, कहा अगर मोहम्मद मुस्तफा ने कहा है तो ये दोनों हो सकते हैं। وَإِنِّي لَأُصَدِّقُهُ, मैं तो इससे बड़ी भी बात हो तो मैं उसकी भी तस्दीक करता हूं, क्योंकि अगर उसने कह दिया है तो फिर सब कुछ हो सकता, क्योंकि उसकी जबान की
अल्लाह सुजला ने हिफाजत की है उसकी जुबान पे हक को जारी की। ये ईमान जब सही हदीस आ जाए वो डिबेटेबल नहीं है कि मैं डिबेट करूंगा सोचूंगा, कोई मैयज नहीं है, कोई मिकयास और मीजान नहीं, सिर्फ एक काम है मुसलमान का, सही हदीस अल्लाह के रसूल की तरफ से आ गई है, मैं उस पर ईमान लाता हूं, जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया है सच होगा, उसकी रिफाकत उसको मिलती है जो ईमान लाने के बाद दिल की अथर गहराइयों से पूरी कायनात से ज्यादा उस हस्ती से मोहब्बत करता है। सहाबी सवाल करते हैं या रसूल अल्लाह मैं तसरा कियामत कब आएगी, قال وما عددت لها قيامت की तैयारी क्या की है, قال حب الله ورسوله अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत ये मेरी तैयारी है, قال انت مع من احببت दुनिया में जिससे मोहब्बत करते हो قيامت को उसी का ही साथ नसीब हो जाएगा। سيدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں فإني أحب النبي وأبا بكر وعمر मैं अल्लाह के रसूल अबू बकर उमर से मोहब्बत करता हूँ, वह इल्म अमल भी अमालिहिम अगरचे मेरे आमाल ऐसे नहीं हैं, लेकिन इस्लाम के बाद आज तक इतनी मुझे खुशी नहीं मिली जितनी इस हदीस का सुन के खुशी मिली है, मैं मोहब्बत करता हूँ अल्लाह के रसूल और अबू बकर उमर से, इस मोहब्बत की वजह से क़ियामत को होने का साथ नसीब हो जाए। तीसरा तरीका ये है जिससे उस हस्ती का साथ मिल जाएगा, उस हस्ती की हर बात को तस्लीम किया जाए, इताअत की जाए। सहाबी कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लाहि इन्नी उहिब्बुक इन्नी लाउहिब्बुक मिन नफ्सी वल्लाहि इन्नका अहब्बु इलैया मिन नफ्सी व मिन अहली व माली, अल्लाह की कसम आप मुझे मेरी जान से भी प्यारे हैं, मेरे अहलो अयाल से भी प्यारे हैं, मेरे मालो दौलत से भी प्यारे हैं। सरताज रसूल खामोश रहे, आपका सर मुबारक चुप गया। जिब्रील अमीन ये आयत लेके आए और आपने वो आयत फिर सहाबी को सुना, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا जो अल्लाह की इताअत करता है, जिसके रसूल की इताअत करता है, क़यामत को अंबिया के साथ होगा, सिद्दीकीन के साथ होगा, शुहदा के साथ होगा, सालिहीन के साथ होगा, और इससे खूबसूरत भी कोई रिफाकत हो सकती है। चौथा तरीका यह है जिससे मैं और आप उस हस्ती की क़यामत के दिन रिफाकत हासिल कर पाएंगे, जब हम कुरान और सुन्नत को अपना मनहज बनाएंगे, जब कुरान और सुन्नत के साथ साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे अहले बैत से मोहब्बत करेंगे। तरक्तु फीकुम अमरैन लन तुज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नत रसूलिही, और दूसरी रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वइत्रती अहलु बैती वलन यतफरका हत्ता यरिद अलैय अलहौद, इस कुरान को मजबूती से थामो और अल्लाह के रसूल की सुन्नत को मजबूती से थामो और अहले बैत के साथ मोहब्बत करो, क़यामत के दिन हौज़े कौसर पे मैं इंतजार करूंगा, ये वहां आएंगे और इसके मानने वाले भी वहां। सहाबी सौबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर से दौड़ते हैं, आके सरताज रसूल को देखते हैं, मुस्कराते हैं और फिर रोते हैं। पूछा मेरे सहाबी क्या हुआ, कहा अल्लाह के रसूल जब भी गमगीन होता हूँ परेशान होता हूँ
दौड़ता हूँ आके आपके रुखे अनवर पे जब पहली नजर पड़ती है तो दुनिया के सारे गम भूल जाता हूँ। परेशान इसलिए हो रहा हूँ, आप तो सरताज रसूल है, कयामत को अगर मैं जन्नत में चला गया रुफ़िअ मअन नबियीन आपका तो मुकाम बड़ा बुलंद होगा। खशीतु अल्लाह अराक, मुझे ये खौफ है कि अगर आप वहां नजर ना आए तो क्या बनेगा। कहा ये बताओ मुझसे मोहब्बत है, कहा मोहब्बत की बात कर रहा हूं। कहा अगर मोहब्बत है तो कयामत को तुम्हें मेरा साथ नसीब हो जाए। पांचवा तरीका ये है जिससे आप और मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत ले सकते हैं। इन औला الناس بي يوم القيامه اكثرهم علي صلاه, कयामत के दिन सबसे ज्यादा मेरे करीब वो होगा जो सबसे ज्यादा दुरूद पढ़ने वाला हो। अल्लाह जल जलाल हमें तौफीक से नवाजे। इमाम अबू हातिम अर-राज़ी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, وفي هذا الخبر دليل ان اولى الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم القيامه يكون اهل الحديث اذ ليس في الامه قوم اكثر صلاه عليه صلى الله عليه وسلم منهم। ये हदीस इस बात की दलील है कि قیامت کے دن سب سے زیادہ قریب اللہ کے رسول کے اہل الحدیث ہوں گے, क्योंकि दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ने वाले यही लोग हैं। छठा तरीका यह है इससे आप अल्लाह के रसूल की रिफाकत ले सकते हैं। सहाबी रबीआ बिन का पानी लेकर आए वजू करवाने के लिए, रात गुजारते हैं, सैयदुल मुरसलीन फरमाते हैं सल मांगी आप क्या मुतालबा करते हैं, अल्लाह से दुआ कर देता हूं। सहाबी कहते हैं असलुक मुराफकतक फिल जन्नत, मैं जन्नत में आपका साथ चाहता हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया अब गैर ज़ालिक कुछ और भी चाहिए। खाला हुआ ज़ाका या रसूल अल्लाह, अल्लाह के प्यारे पैगंबर जिसको जन्नत में आपका साथ मिल जाए ये कोई मामूली इनाम है, इससे बड़ा इनाम तो अल्लाह का दीदार ही होगा। फरमाया अगर तुम अपनी इस तमन्ना में सच्चे हो फअइन्नी अला नफ्सिका बिकसरति सुजूद, कसरत से सजदे किया करो, नवाफिल पढ़ा करो, कयामत के दिन तुझे मेरा साथ नसीब होगा। मेरे मुअज्जज़ और मुकर्रम भाइयों, ये वो तमन्ना होनी चाहिए कि उस हस्ती का साथ मिले और उसके लिए अमल भी करना होगा। मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी तड़प ये हो कि जब मुझे उस हस्ती का साथ चाहिए तो मेरी नमाज कभी जाया नहीं होनी चाहिए, फराइज की पाबंदी मुझे करना होगी, बल्कि नवाफिल का एहतमाम करना होगा और सुन्नतों की जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनामात भी बताए हैं, मन सल्ला सिंते आयशा रकअ फी यौम व लैला बुनी लहू बैतुन फिल जन्नत, जो दिन रात में 12 रकअत पढ़ लेता है अल्लाह जल जलाल उसका जन्नत में घर बनवा देते हैं। أربع قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل صلاة الفجر, चार जोहर से पहले, दो जोहर के बाद, दो मगरिब, दो ईशा के बाद और दो फजर से पहले जो 12 रकअतें पढ़ लेता है अल्लाह जल जलाल उसके जन्नत में घर बनवा दे। सातवां तरीका ये है जिससे आप अल्लाह के पैगंबर की रिफाकत हासिल कर सकते हैं। अबू सअलबा अल-खुशनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्न मिन अहब्बिकुम इलैय व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौम अल-क़ियामा अहासिनुकुम अख़लाक़ा, लोगों सबसे प्यारा क़ियामत के दिन मेरे वो होगा, सबसे करीब वो होगा जिसका अख़लाक़ अच्छा है। आइए अपने अख़लाक़ को बुलंद कीजिए ताकि उस हस्ती का साथ मिल जाए। अखलाक क्या है? अपनी जुबान को खूबसूरत बनाओ, क्योंकि गाली भी दे तो उसकी गाली का जवाब गाली से नहीं दुआ से दिया करो। कहां से लाए आली बिन हातिम, जिनको गाली देने वाला गाली देता है और वो कहते हैं गुलाम से
इसे जाके कहो अब खाना पसंद करेंगे, मैं आपकी खिदमत में खाना पेश करूं। कहां से लाए अबू जर? गाली देने वाला गाली देता है, बोलने लगे कहां बोले मैं 100 गालियां दूंगा, मुस्करा के कहते हैं तुम 100 भी गालियां दोगे मैं एक भी जवाब नहीं दूंगा। कहां से यहिया बिन मुआज लाए? गाली देने वाले ने तो दी, मुस्करा के दिखा दिया। साथी कहता है रिवरम तरुद्द अली, अब जवाब क्यों नहीं दे रहे? फिर मुस्करा के कहते हैं फलिमाज़ा तअल्लमतु इज़न, अगर मैंने गाली के जवाब गाली से देना था तो मैंने फिर इल्म क्यों पढ़ा था? इल्म वाले की तो ये शान नहीं है। अल्लाह ऐसा इल्म हमें भी नसीब फरमाए जिससे हमारी जुबानें पकीज़ा बन जाए, इस जुबान से निकलने वाला हर कलिमा इबादत बन जाए। और इसीलिए तो सलह सालिहीन ने दुआ किया करते थे अल्लाहुम्मा इज्अल बस्मती आदा, अल्लाह मुस्कराने को मेरी आदत बना दे। वो हदीस इबादा, मेरी हर बात को इबादत बना दे। वो हयाती सआदा, और मेरी जिंदगी को सआदत भरी जिंदगी बना दे। वो मौती शहादा, मौत आए तो मेरे मालिक बुलाना तो है तूने लेकिन शहादत की मौत दे के बुला। आठवां तरीका जिससे आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत दे सकते हैं, انا وكافر اليتيم كهاتين واشار بالسبابه والوسطى। आज लोग बिल्ली का बच्चा पालते हैं, किसी ने तोते का बच्चा रखा है, किसी ने बंदरी का बच्चा रखा है, कोई डॉगी घर में पालता है, कोई बकरी का बच्चा पालता है। मैं नहीं मना करता कि तुम बकरी का बच्चा ना पालो, मैं नहीं कह रहा कि किसी परिंदे को तुम खुराक दो, कभी इंसान के बच्चे की भी परवरिश करने की तमन्ना किया करो, किसी मिस्कीन और यतीम के सर पर भी हाथ रखा करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो किसी यतीम की कफालत करता है कयामत के दिन जन्नत में इस तरह मेरे साथ होगा जिस तरह ये दो उंगलियां इकट्ठी। अल्लाह हुज़ूर जलाल हमें इस बात की भी तौफीक अता फरमाए। नौवां तरीका जिससे आप अल्लाह के रसूल की रिफाकत हासिल कर सकते हैं, من على جاريتين حتى تبلغا, जिसको अल्लाह ने दो बेटियां दी है और उनकी अच्छी परवरिश करता है। واتق الله فيه, दूसरी रिवायत में आता है अल्लाह से डरता है। ربهن, तरबियत करता है। اطعمهن وسقاهن وكساهن, खिलाता पिलाता और पहनाता है, उसकी तरबियत करता है। कयामत के दिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया दो बेटियों की अच्छी और खूबसूरत तरबियत करने वाला मैं और वो जन्नत में इस तरह हूं। और अगर किसी की तीन बहनें हैं, ये तीन बेटियां हैं, उनकी तरबियत करता है, बाप दुनिया से चला गया, ये कितना खुश नसीब है, ये बोझ ना समझे। ला तुकरिहुल बनात फइन्नहुन्नल मूनिसात अलगालियात, बच्चियों को नापसंद ना किया करो, ये बहुत महंगी होती है, हर वालिदैन का बड़ा ख्याल करने वाली होती है। जो तीन बहनों या बेटियों का अच्छी तरबियत के साथ ये एक बेहतरीन पहलू जिंदगी में ले आता है, कयामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत उसे नसीब। दसवीं और आखिरी बात मेरे मुअज़्ज़ज़ भाइयों, मैं और आप कैसे अल्लाह के रसूल की रिफाकत हासिल कर सकते हैं? फरमाया इन्नकुम सतदउना अज़वातन, एक वक्त आएगा मेरे सहाबा तरजीहात होगी, हक तुम्हारा होगा, किसी और को दिया जाएगा, झगड़ा ना करना। फस्बिरू हत्ता तल्कौनी अलल हौद, सब्र कर लेना, मैं हौज़े कौसर पे तुम्हारा इंतजार करूंगा, मेरी आपकी मुलाकात हौज़े कौसर में। अल्लाह हुज़ूर जलाल से दुआ है, अल्लाह हुज़ूर जलाल हमें सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और इन 10 कामों को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए और फिर उस हस्ती का साथ नसीब फरमाए
जिस हस्ती से बड़ा अल्लाह जल जलाल ने किसी को नहीं बनाया, और अल्लाह जन्नत फिरदौस में उस हस्ती की रिफाकत के साथ साथ हमें अपने दीदार का भी मुस्तहिक बनाए। वो आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह।